दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग टेस्ट कर रहे हैं स्क्रीन टेस्ट और डिस्प्ले टेस्ट Realme X7 Max, जो कि सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है 6.4 इंच के साइज के साथ। तो मैं ये जो वीडियो आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ये इसी के स्क्रीन में चल रहा है। देख सकते इसका कलर, ब्राइटनेस, डीप ब्लैक, मतलब विजुअल्स और एंगल्स आपको एक शानदार एक्सपीरियंस देने वाला है आपको। और इसके साथ इसको और भी एम्पावर्ड करता है इसका स्टीरियो स्पीकर्स। डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट है इस पर्टिकुलर स्मार्टफोन में। उसके लिए पता नहीं उसके लिए है या स्पीकर को इस तरह से बिठाया गया है, अच्छे क्वालिटी का स्पीकर दिया गया है का स्मार्टफोन में। इसका आपको फील होगा स्टीरियो जो साउंड मूव होता है, डॉल्बी वाला साउंड आपको फील होगा। अभी कोई कंटेंट अगर ऑनलाइन आप वॉच करते हैं तो आपको फील आएगा कि साउंड मूव हो रहा है। ऑब्जेक्ट बेस्ड जो साउंड मूव होता है डॉल्बी एटमॉस में, वो आपको बहुत अच्छी तरह से इसमें आपको देखने को मिलता है। अच्छी ट्यूनिंग किया गया है, मतलब पिक्चर और साउंड बहुत ही डेडली कॉम्बिनेशन है इस पर्टिकुलर स्मार्टफोन में। सो अगर आपको कोई भी पर्टिकुलर पॉइंट के लिए अगर स्मार्टफोन को पिक करना है तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आप इस पर्टिकुलर स्मार्टफोन को 100% मार्क्स दे सकते हैं। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इस डिस्प्ले एंड स्पीकर क्वालिटी में। साथ ही साथ आपको जो हेडफोन जैक मिलता है उसके साथ भी साउंड आउट बहुत ही कमाल के आता है। और इसका जो माइक है जो वॉइस रिकॉर्ड करता है वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी के निकलते हैं। जो मैं अभी रिकॉर्ड हो रहा है इसका ही माइक से मैं रिकॉर्ड करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ, तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि इसका माइक भी अच्छी क्वालिटी का बना हुआ है। तो अगर आपको सिर्फ कंटेंट व्यू करना है इस पर्टिकुलर स्मार्टफोन में तो आप नो डाउट आंखें बंद करके ले लीजिए, आप कभी रिग्रेट नहीं करेंगे। परफॉर्मेंस और डिस्प्ले और साउंड आपका टॉप प्रायोरिटी है और सारे प्रीमियम फीचर्स इनबिल्ट होने चाहिए इस पर्टिकुलर एक स्मार्टफोन में। ऐसा आपका नीड है तो आप इस पर्टिकुलर स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। कैमरा में थोड़ा बहुत, कैमरा में बैक कैमरा तो अच्छे हैं और फ्रंट में डे लाइट में आई थी मैंने देखा थोड़ा बहुत अच्छे शार्प क्वालिटी का पिक्चर्स तो लेते हैं, बट इंडोर में थोड़ा बहुत स्ट्रगल करता है, शार्पनेस घट जाता है। फिर भी मैं इस पर डिटेल में एक वीडियो बना रहा हूँ। होपफुली नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग के सामने कैमरा का पूरा सारे जो भी मोड्स अवेलेबल है वो सारे लाइट कंडीशंस में आपके सामने वीडियोस एंड फोटोज़ में लेके आऊँगा। तो आप लोगों को कैमरा का जो क्वालिटी है वो आपको आसानी से पता चल जाएगा। तो इस वीडियो में मैं सिर्फ स्क्रीन और डिस्प्ले की साउंड की बात कर रहा हूँ। तो अब अभी तक तो आप लोग इसका डिस्प्ले एक्सपीरियंस ऑलरेडी कर चुके हैं। जो भी साउंड आप अभी सुन रहे हैं इसका जो स्टीरियो स्पीकर है उसकी साउंड आपको फील हो रहा होगा, तो आप एक्सपीरियंस करिए थोड़ा और देर।
साथ ही साथ अभी मैं आप लोग को एक सैम्पल म्यूज़िक भी टेस्ट कराता हूँ इसमें, तो आप लोगों को और भी आसानी हो जाएगा समझने में इसका साउंड क्वालिटी। तो आप लोगों को क्लियरली अंडरस्टैंड हो गया होगा कि इसका साउंड कैसा है। मतलब मैं तो लिटरली थ्रिल हो गया इसका साउंड सुन के। ऐसा लगता है मैं डॉल्बी एटमॉस वाला एक साउंड सिस्टम के सामने बैठे हुए म्यूज़िक हो या वीडियो का एंजॉय कर रहा था। तो बहुत ही कमाल का एक्सपीरियंस था मेरे लिए। तो होप आप लोगों को भी ये अच्छा लगेगा। अगर आपका मेन पर्पस अगर एंटरटेनमेंट के लिए है, मीडिया कंजम्पशन के लिए ये स्मार्टफोन आप बाई कर रहे हैं, आप लोग आंखें बंद करके ले लीजिए। 21,000 में 20,000 में जो मिल रहा है, बहुत ही कमाल का प्राइस में ऐसा डिवाइस मिलने वाला नहीं है। वो भी फ्लैगशिप वाला प्रोसेसर, परफॉर्मेंस तो आपको मिल ही जाते हैं। थोड़ा बहुत बैटरीज का इशूज़ है, कैमराज का इशूज़ है, उसके लिए सेपरेटली मैंने वीडियो बनाया, ज़रूर उसको चेकआउट करिए मेरे चैनल में और चैनल पे बने रहिएगा। और वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर करिए दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताइए आपको और कुछ वीडियोस चाहिए किसी पर्टिकुलर एस्पेक्ट में, और सब्सक्राइब जरूर मत करिएगा। चलिए लास्ट वाला एक म्यूज़िक सैम्पल सुन लेते हैं। चलिए वीडियो को लास्ट तक बने लेके लिए थैंक यू। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।